ये आदमी ने अपनी जिंदगी के 16 साल और 7 महीने ऐसा काम करने में लगा दिए जो आपको हैरान कर देगा। ऑस्ट्रेलिया के इस व्यक्ति का नाम है लेस स्टीवर्ट। इसने अपने टाइपराइटर पर 1 से लेकर 10 लाख तक गिनती लिखना शुरू किया, लेकिन यह नंबर्स में नहीं लिख रहा था, शब्दों में लिख रहा था, जैसे ONE1 TWO2 इस तरह। यह मिशन पूरा करने के लिए उसे 7 टाइपराइटर बदलने पड़े, 1000 से ज्यादा इंक रिबन्स लग गए, 19,000 से ज्यादा पेपर यूज किए। वो हर घंटे में 20 मिनट तक टाइप करता था। उसने टोटल 16 साल और 7 महीने लगा दिए यह टास्क पूरा करने के लिए।